तो दोस्तों हमारे सामने खड़ी है सिटी डीलक्स बाइक। इस बाइक के इंजन के अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ है, बहुत बुरा साउंड है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये भाई किसी मैकेनिक के पास गए थे और उन्होंने इसके इंजन के अंदर खर्चा बता दिया बहुत मोटा, मगर इसके अंदर साउंड किस चीज़ का है वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आप इस गाड़ी का इंजन का साउंड सुने एक बार। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस गाड़ी के इंजन के अंदर कितना बुरा साउंड आ रहा है, जैसे कि उस गाड़ी के इंजन में टूटने वाला है। और वो साउंड किस चीज़ का है मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो दोस्तों वो जो साउंड है वो गाड़ी के मैग्नेट के अंदर है। जो इसका सेल्फ वन वे है वो ख़राब हो चुका है। अभी इसको आपको खोल के दिखाते हैं। तो दोस्तों आपको मैं दिखा दूं कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा मतलब रस्ट है जो वो आया हुआ है, और किस कारण है वो हम आपको दिखाता हूँ। देखो आप देख सकते हैं ये जो सेल्फ वन वे कितना ज़्यादा लूज है, इसके जो पेच है वो खुल चुके हैं। अभी हम आपको इसको मैग्नेट निकाल के और पूरी अच्छे तरीके से दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो इसका सेल्फ वन वे है बिल्कुल खुला हुआ है। आप देख सकते हैं कि जिसका सेल्फ वन वे बिल्कुल खुला हुआ है, इस कारण इस गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। अगर ये गाड़ी थोड़े टाइम और चलती तो इस साइड से जाम हो जाती। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो इसके सेल्फ वन वे के तीनों जो बोल्ट हैं वो फ्री भी हो चुके हैं, और जो इसका सेल्फ कड़ा है वो बिल्कुल घस चुका है इन नटों की वजह से। ये जो नट थे आप देख सकते हैं ये इस पर लग के चल रहे थे, जिसके कारण इस गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। और जिस मैकेनिक भाई के पास इसकी सर्विस हुई थी इसमें उस भाई ने इसमें 6,000 रुपये का खर्चा बता दिया, जबकि इसके अंदर ऐसी कोई समस्या नहीं थी। हम इसके अंदर नया सेल्फ वन वे डालकर और आपको इंजन के साउंड सुनाएंगे। इंजन का साउंड बिल्कुल ओके मिलेगा आपको। तो दोस्तों ये हमारा सेल्फ वन वे है इंडोरेंस कंपनी का। इसकी MRP है 450 रुपये। आप देख सकते हैं इसके अंदर हम ये फिट करेंगे। इस फिट करने के बाद इस गाड़ी का जो साउंड था बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों ये फिट हो गया है। जब इसको हम गाड़ी के अंदर लगाते हैं तो अब लगाएंगे इसके अंदर मैग्नेट कवर। तो दोस्तों अब ये मैग्नेट कवर हमने फिट कर दिया। अब इस गाड़ी का जो साउंड है वो आपको सुनाते हैं, बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा। तो दोस्तों अभी इसको स्टार्ट करते हैं जल्दी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी साउंड नहीं है, किसी प्रकार का साउंड नहीं है गाड़ी के अंदर। इस गाड़ी के अंदर सिर्फ ये जो सेल्फ वन वे आप देख सकते हैं, ये सेल्फ वन वे खराब हो चुका था बिल्कुल। इसके नट जो है बार बार खुल जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है जब भी आप सर्विस करवाते हैं तो इनमें अगर कोई आवाज़ महसूस होती है तो इस साइड को आप खोल के और इसको नटों को तीनों को अच्छे से टाइट करवाएं। बाकी गाड़ी का साउंड आप सुन सकते हैं। किसी प्रकार का कोई साउंड नहीं है। अगर आपको वीडियो सच में दिल से अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद। और अगर हमारी जानकारी आपको सच में अच्छी लगती है तो दोस्तों हमारी सारी वीडियो आप ज़रूर देखें।